Welcome everyone, welcome in the day 2 lecture. We are going to see nutrition in plants. In the previous lecture we have started the new lesson, that is, this is your first lesson of science subject, that is nutrition in plants. We have seen the first part in the previous lecture, in which we have seen what is nutrition, what are the modes of nutrition, that are autotrophs, heterotrophs. Then we have seen what is photosynthesis, then where what is the site of photosynthesis in the trees, that is leaves mein photosynthesis hota hai. Also we have seen what is stomata, xylem, phloem, all the things. Now today we are going to see the equation of photosynthesis. As we know, what is photosynthesis? It is the process of making food in the presence of sunlight and chlorophyll. Now for the preparation of food, plants require CO2, that is carbon dioxide, the main ingredient of photosynthesis process to make the food is carbon dioxide. Plants require carbon dioxide and water. They will absorb the carbon dioxide from the atmosphere and the water from the roots, and the water which is present in the soil, the roots will absorb that water from the soil, and then it will reach to the leaves, and leaves, in leaves photosynthesis will happen. So CO2, carbon dioxide plus water, in the presence of sunlight and chlorophyll. Plants require chlorophyll and sunlight to make the food. And food, फिर इससे क्या prepare होगा food? Then what is the food? Glucose and oxygen. Glucose क्या होता है? Glucose is nothing but the sugar. Sugar produce करते हैं and oxygen. As we know, हमें बचपन से बताया गया है, हमारे पेरेंट्स बचपन से हमें बताते आए हैं कि प्लांट्स के पास जाओगे तो प्लांट्स हमें क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड इन करते हैं एंड ऑक्सीजन को आउट करते हैं, मतलब कि हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं. तो वो ऑक्सीजन कहाँ से आता है? ऑक्सीजन इज द बाय प्रोडक्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस प्रोसेस. फोटोसिंथेसिस से फूड बनने के बाद बाय प्रोडक्ट क्या रहता है? ऑक्सीजन. सो ग्लूकोज, अभी ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज इज शुगर. Now, the above chemical equation summarizes the process of photosynthesis. The oxygen produced during the photosynthesis is released through stomata. What is stomata? The tiny holes or the tiny pores present on the leaf. Leaf में जो tiny pores present होते हैं, that are nothing but the stomata. वहां से वो क्या करता है? Oxygen को release करता है and mixes with the air. And ये oxygen जो है वो air के साथ mix होता है. The excess sugar produced in the leaves is converted into starch and stored in different parts of the plants. तो ये जो शुगर प्रोड्यूस हो रही है, इट इज नथिंग बट दी स्टार्च. इट इज स्टोर्ड एज स्टार्च एंड इट इज कन्वर्टेड इनटू स्टार्च. ये फिर प्लांट्स क्या करते हैं? स्टार्च में कन्वर्ट करते हैं और ये प्लांट्स के अलग अलग पार्ट्स में स्टोर करते हैं. नाउ और जो एक्सेस शुगर होती है, शुगर क्या होती है? शुगर इज नथिंग बट द स्टार्च एंड कार्बोहाइड्रेट. नाउ उनको स्टार्च तो मिल गया, नाउ दे रिक्वायर प्रोटीन. तो प्रोटीन को कहां से ऑब्टेन करेंगे वो हम देखेंगे. Besides carbohydrates, sugars and starch, plants also need proteins. उनको also, they also need proteins. तो proteins वो यहाँ से लेंगे. Nitrogen, nitrogen उनको क्यों essential है? Nitrogen is required to the plant to make protein, protein के लिए. Now कैसे? Nitrogen is present in the air, but plants cannot use it directly. Nitrogen air में present होता है, but वो directly air से absorb नहीं कर पाते. तो ये जो नाइट्रोजन होता है, ये पहले तो सॉइल में चला जाता है. सॉइल में जो नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, उसका कन्वर्जन राइजोबियम नाम का जो बैक्टीरिया सॉइल में प्रेजेंट होता है, वो क्या करेगा? जो सॉइल में नाइट्रोजन प्रेजेंट है, मिक्सअप हुआ है, उसे वो पहले एब्जॉर्ब करेगा, देन इट विल गेट कन्वर्टेड इंटू वॉटर सोल्यूबल नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस. वॉटर सोल्यूबल नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस में ये राइजोबियम क्या करेगा? नाइट्रोजन को कन्वर्ट करेगा. एंड ये जो वॉटर सोल्यूबल नाइट्रोजन सब्सटेंसेस है, ये रूट्स के थ्रू सर्कुलेट होगी थ्रू आउट दी प्लांट. तो ये राइजोबियम कहाँ पे होता है? राइजोबियम कहाँ पे प्रेजेंट होता है? लिग्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं, लिग्यूमिनस प्लांट्स जैसे ग्राम, पी प्लांट हो गया, बीन्स का हो गया, या फिर आपके पल्सेस हो गए, तो ये सब क्या है? लिग्यूमिनस प्लांट. लिग्यूमिनस प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं, उनके रूट्स पे नोड्यूल्स प्रेजेंट होती है. सपोज दिस इज लिग्यूमिनस प्लांट, ये जो नीचे वाला पोर्शन है, ये रूट्स है ना प्लांट्स के, ये जो रूट्स है, तो रूट्स पे ऐसे नोड्यूल्स प्रेजेंट होती है. नोड्यूल्स मतलब क्या? ऐसे गार्ड के जैसे स्ट्रक्चर होता है. तो ये जो नोड्यूल्स प्रेजेंट होती है, नोड्यूल्स में कौन होता है, क्या होता है नोड्यूल्स में?
राइजोबियम प्रेजेंट होता है, और ये राइजोबियम का फंक्शन क्या है, टू टेक द नाइट्रोजन फ्रॉम द एटमोस्फियर, देन कन्वर्ट दैट नाइट्रोजन इन द वॉटर सोल्यूबल नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस एंड देन रूट्स विल अब्सॉर्ब दैट नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस आर सर्कुलेट थ्रू आउट द प्लांट. दिस प्रोसेस इज नोन एज नाइट्रोजन फिक्सेशन. ये जो प्रोसेस होती है विच इज कैरिड आउट बाय राइजोबियम, दिस प्रोसेस इज नोन एज नाइट्रोजन फिक्सेशन. तो यहाँ पे हमें और एक टर्म मिल गई, दैट इज नाइट्रोजन फिक्सेशन. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको अच्छे से समझ लेना. उसके बाद हम देखेंगे मैन्युअल. मैन्युअल व्हाट आर द मैन्युअल्स आर फर्टिलाइजर्स एंड व्हाई दे आर इंपॉर्टेंट. हाउ आर प्लांट न्यूट्रिएंट्स रिप्लेनिश्ड इन द सॉइल. रिप्लेनिश्ड मतलब कि वो वहां पे पुटअप कैसे किए जाते हैं सॉइल में. अगर कोई सॉइल है बंजर जमीन है जहाँ पे न्यूट्रिएंट्स देयर इज लैक ऑफ न्यूट्रिएंट्स, देन हाउ विल वी प्रोवाइड द न्यूट्रिएंट्स टू दैट सॉइल, बाय एडिंग द मैन्योर एंड बाय एडिंग द फर्टिलाइजर्स. नाउ व्हाट आर द मैन्योर. मैन्योर इज नथिंग बट द ऑर्गेनिक सब्सटेंस विच इज डीकम्पोज बाय माइक्रो ऑर्गेनिजम. प्लांट वेस्ट या एनिमल वेस्ट, जैसे कि काउ डंग, एनिमल डंग हो गया, फिर प्लांट वेस्ट जो वेजिटेबल्स हो गई, वेजिटेबल जो वेस्ट है हम उसे फेंक देते हैं ना, वो फिर फ्रूट्स के कवर्स हो गए, ये सब जो है प्लांट वेस्ट एंड एनिमल वेस्ट, इसको ये जब जमीन में डाल दिए जाते हैं तो जमीन में प्रेजेंट जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करेंगे, इसको डीकम्पोज करेंगे एंड उससे ऑर्गेनिक सब्सटेंस बनेगा. दैट ऑर्गेनिक सब्सटेंस इज नोन एज मैन्योर. मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स आर एडेड टू द सॉइल टू इंक्रीज द न्यूट्रिएंट वैल्यू ऑफ द सॉइल. सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स इंक्रीज करने के लिए, देखो फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, मैन्योर ये जैसे ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं, फर्टिलाइजर्स भी सिमिलरली न्यूट्रिएंट वैल्यू जो है वही इंक्रीज करने के लिए फर्टिलाइजर्स भी एड किए जाते हैं लैंड में, सॉइल में. बट फर्टिलाइजर्स आर केमिकल सब्सटेंसेस. केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं और ये क्या प्रोवाइड करते हैं, देखो अगर नाइट्रोजन कम है सॉइल में तो हम फर्टिलाइजर्स प्रोवाइड करेंगे, नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फरस हो गया, देन पोटेशियम हो गया, ये सब कौन प्रोवाइड करेगा, फर्टिलाइजर्स. देखो फर्टिलाइजर्स के कुछ एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे लिखे, यूरिया. यूरिया तो आपने सुना होगा, यूरिया भी एक फर्टिलाइजर है, एज वेल एज एनपीके. एनपीके ये भी एक फर्टिलाइजर का नाम है, वेयर एन स्टैंड फॉर नाइट्रोजन, पी स्टैंड फॉर फॉस्फरस, के स्टैंड फॉर पोटेशियम. सो दिस इज एनपीके. ये हो गया फर्टिलाइजर. मैन्योर इज डीकम्पोज प्लांट एंड एनिमल वेस्ट, इट इज रिच इन नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस, द सॉइल कैन बी मेड फर्टाइल बाय एडिंग मैन्योर एज वी हैव सीन. एंड व्हाट इज केमिकल फर्टिलाइजर सच एज यूरिया कंटेनिंग नाइट्रोजीनियस सब्सटेंसेस आर आल्सो एडेड टू द सॉइल